The contestants which have been selected for the question answer round will be calling the names one by one, and the contestants will be coming here for the third round. The second contestant. Congratulations, Manish. The second. But for me, all of you are with us. It was very tough choosing 6 and 6 out of y'all. So I want you to tell your friends what would you feel if you do not get selected. Okay. 6 contestants male थे, 12 contestants female थे, 6 अभी आज यहाँ stage पे male हैं और 6 female हैं. However, I think that if I'm not selected, I will say to my friends that you and me are the students of Accurate, and we were enjoying the party, fresher party. Man came, we are, and what we did, we enjoyed. Doesn't matter, you are the fresher, I am the fresher. If I was the fresher, doesn't matter. You are the fresher, doesn't matter. You are the fresher, doesn't matter. But the matter is that we are enjoying, and we are enjoying well. And the second point. Obviously, I feel regret for if I am not Mr. Fresher for this event. But if my friend win, if my friend Kuldeep, Shyam, anybody win, really, it's from my bottom of heart that I will congratulate. Any angel, anybody else who wants to answer? Okay, that's good. Your name is? Give us a big hand. Smriti, right? Right. How are you feeling right now? According to you, is happiness? Happiness, according to me, is making somebody smile. That's if somebody smiles, I will also smile. That's the only thing. Yeah. Thank you.
Abhay, I just asked your friend how will he feel if he does not get selected and how will he, but I would like to ask you, अगर आप select हो जाते हैं तो फिर आपको कैसे feel होगा? The opposite. एक जितने लोग भी आए हैं सब लोग बनना चाहते हैं लेकिन एक दिन के लिए तो रहेगा हाँ मैं हवा में चला गया यार मिस्टर पेंसर लेकिन अगले दिन से मैं अपने सभी दोस्तों को कहता हूँ कि आप इतना भी चेंज में नहीं पाओगे मैं जैसा था ठीक वैसे ही रहूँगा और फिर मैं अपने सर को कहना चाहता हूँ मैं मतलब एक माइंड था मेरे में कि मैं कभी भी मतलब आशु आपके दोस्तों ने कहा दैट यू नो दे विल एंजॉय तुम्हें बिल्कुल घमंड नहीं आएगा ऑल दिस सो ऐसे लग रहा है जैसे सिर्फ आप पार्ट है लेकिन आप सबको क्या कहना चाहते हैं कि इसमें से फन करने के अलावा एंजॉय करने के अलावा व्हाट इज इट दैट वी लर्न आउट ऑफ दिस कॉन्टेस्ट कम ऑन वी आर मैनेजमेंट स्कूल कम ऑन वी मस्ट नो कि फन में से भी क्या सीखा जा सकता है सो आप अभी लर्न आउट दिस कॉन्टेस्ट We win or lose. We are a sportsman spirit, and for my friends who are watching it, they can be also a part of it. And if they have capability, then they can be also Mr. Sir. हाँ मैंने एक ही चीज सीखा है कि सबको एक्यूरेट में एडमिशन ले लेना चाहिए इस बहाने आप से मिलने अगर आप शोले की बसंती तो क्या वीरू के मना करने के बाद भी आप गब्बर के सामने डांस करते हैं Then someone's life. If we have to save someone's life, we can go anywhere. Of course. In Bollywood, and he has come before Shah Rukh Khan, and the craziness of Amitabh Bachchan is still there in the persons we will wish Amitabh Bachchan. Next question. Okay, so Philip, okay, this is very, this is related to me. What will you do for the institute if selected? Don't try to be honest. अच्छा अच्छा भी बोलना. और उसके बाद अपने फ्रेंड्स को जिन्हें मुझे मोटिवेट किया यहाँ पे आने के लिए प्रज्ञा गॉड कम्स इन फ्रंट ऑफ यू एंड इफ यू हैव टू आस्क हिम वन विश व्हाट वुड दैट बी व्हाई इज इट सो इंपॉर्टेंट मतलब दुनिया की पावर सो व्हाई बिकॉज़ इट्स सो इंपॉर्टेंट फॉर मी सो आई एम अ स्टूडेंट ऑफ एक्यूरेट सो दैट्स इट्स इंपॉर्टेंट एंड इट इज अ वेरी ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर मी सो दैट्स दैट आई वांट टू बिकम अ स्पेशल राइट ओके सो मैं कहती हूं मनीषा ओके मनीषा हु इज योर आइडल एंड व्हाई माय आइडल इज माय फादर अगर आप कल सुबह उठते हैं एंड यू आर अ गर्ल सो व्हाट इज दैट यू विल डू करोगे क्या तब तक मैम मैं हूँ और भी फैंस हैं यहाँ पर तो मैम फैंस आर नोन फॉर देयर बिजनेस कुछ भी कर सकते हैं अब देखते हैं एक नेक्स्ट फैन हमारा वो क्या करता है आपके लिए तो मैं प्लीज वेलकम सुधीर हां मुकाम भुलाया नहीं जा सकता मत मरो यारो सनम पर मत मरो यारो सनम पर वो नहीं देगी तुम्हें दुपट्टा कफन के लिए मत
मरो यारो, सनम पर वो नहीं देगी तुम्हें दुपट्टा कफन के लिए। मरना है तो वतन के लिए मरो, मरना है तो वतन के लिए मरो, वो देगा तुम्हें तिरंगा कफन के लिए। अब मैं वहीं आ जाऊंगा जहां के लिए बने हैं। निगाहों पर निगाहों के पहरे होते हैं, निगाहों पर निगाहों के पहरे होते हैं, निगाहों पर निगाहों के घाव होते हैं, इन निगाहों के घाव भी बड़े गहरे होते हैं। जाने क्यों लोग पोसते हैं बदसूरतों को, जाने क्यों लोग पोसते हैं बदसूरतों को, बर्बाद करने वाले तो हसीन चेहरे होते हैं। इसको ऐसा करो, इसको ऐसा करो कि धड़कन में बस जाए, सांस भी लो तो खुशबू सी की आए, सांस भी लो तो खुशबू सी की आए, प्यार का नशा आंखों पे छाए, बात कोई भी हो नाम उसी का आए, बात कोई भी हो नाम उसी का आए। दोस्तों कुछ मैंने प्यार के बारे में लिखा है, अगर मैं सही हूं तो अपनी तालियों के मोड़ से मुझे सपोर्ट करना। रूप को श्रृंगार दे तो जानियो प्यार है, कि आंखें ये बोलने लगे तो जानिए प्यार है, कि लब ये चुप रहे तो जानिए प्यार है, बस उसी का इंतजार हो तो जानिए प्यार है, बस उसी का इंतजार हो तो जानिए प्यार है, जो टूटते को जोड़ दे तो जानिए प्यार है। चमन को चमन की बहारों ने लूटा, चमन को चमन की बहारों ने लूटा, क्यों ने लूटा, अरे तुम तो एक से घबरा गई, तुम्हारी कसम मम्मी तो हजारों ने लूटा। पूछ कोशिशों से बचा के रखा है, पूछ कोशिशों से तुम्हें कितने पैगाम लिखा करता हूं, ये मैडम के लिए है। पूछ कोशिशों से तुम्हें कितने पैगाम लिखा करता हूं, हाले दिल पर जो गुजरती है उसका नाम लिखा करता हूं। ए नादान हर जाई वो कलम भी पागल हो गई, जिसे बार बार फिर नाम लिखा करता हूं। सोने पर भी मुझे जगा रहा था कोई, ऐ खुदा मुझे थोड़ी सी जिंदगी और दे दे, मेरी कब्र से उतार जा रहा था कोई, मेरी कब्र से उतार जा रहा था कोई। कौन कहता है कि खामोश होती है आंखें, खामोश होती है आंखें, कौन कहता कि खामोश होती है आंखें, गौर से देखो तो सब कुछ बयां करती है आंखें, गौर से देखो तो सब कुछ बयां करती है आंखें। कौन कहता है रोती है आंखें, रोता है दिल पर बयां करती है आंखें, रोता है दिल पर बयां करती है आंखें। मैडम मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे लिए कुछ आगे बोलें। मुझे स्क्रिप्ट राइटर्स की जरूरत होती है, बस ही बोल रहा हूं, छोटा सा बोल दो। बट यू बीन फैंटास्टिक और आई एम रियली हैप्पी टू बी हियर, एंड especially आपको ये चांस मिला है सारे कंटेस्टेंट्स को अप क्लोज मिलने का देखने का। आई वांट टू रियली कांग्रेचुलेट यू, विश यू बेस्ट फॉर योर फ्यूचर, आई वांट टू विश यू वेरी बेस्ट फॉर फ्यूचर। द बेस्ट थिंग इज कि आपने अपनी टैलेंट यहाँ पे इतने मैनेजमेंट स्कूल में, हमेशा मुझे याद है कि ऑल्दो मैंने मिस इंडिया का खिताब जीत लिया था लेकिन मैं फिल्म भी नहीं कर पा रही थी क्योंकि मेरे पेरेंट्स चाहते थे कि मैं मैनेजमेंट ग्रेजुएट हो जाऊँ उसके बाद मैं फिल्में करने लगूँ, उसके बाद इसलिए 2004 से मैंने 3 years ग्रेजुएशन कंप्लीट करके देन 2007 से आई स्टार्टेड डूइंग फिल्म्स। सो आप अपनी टैलेंट परस्यू कर रहे हैं व्हाइल बीइंग हियर, इट्स कमेंडेबल, और आपको ये प्लेटफॉर्म मिल रहा है, आपको एक ऐसी इंस्टीट्यूट मिल रही है जो आपके इस टैलेंट को बढ़ावा दे रही है, सो इट्स अगेन the greatness of the institute and all of you guys who have like hosted and also brought this program together, organized this, all the audiences jinhone is cheez ko itna lively banaya. Actually main aate saath hi complain karne lag gayi thi that you know main 4 baje uthi hu Delhi aane ke liye, फिर मुझे 2 घंटा एयरपोर्ट पे रुकना पड़ा, फिर 1 घंटा फ्लाइट डिले हो गई, लेकिन यहाँ पे आने के बाद सच मानिए आप सब ने मेरी थकान निकाल दी। मैं अपने 2-3 दोस्तों को नाम चाहता हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया, बहुत मेहनत की, पंकज, रविंदर, अमित गुप्ता, प्लीज कम ऑन द स्टेज।
Give them a big hand. I'm dancing. Next award, Miss Reserved Award, Shikra.
She made her big jump. Miss Beautiful Award, Kalpana. Congratulations, Kalpana. The next award is Mr. Zester Award, and I hope everyone knows his name, right? This will come from your side. Please come on. Who can it be? The next award, Miss Long Hair Award, Monika Tyagi. Congratulations. Next award goes to Miss Pretty Award, Pragya.